Hey guys, welcome to my channel Key to Success. My name is पारुल मलिक एंड वर्ड पार मेड इजी की सीरीज़ में हम लोगों के सेशन नंबर 9 तक हो गए थे। आज हम लोगों को सेशन नंबर 10 करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये सभी वर्ड्स हम लोग अपने सेशन में पढ़ेंगे। चलिए अब रूट वर्ड्स पे चलते हैं। फर्स्ट वर्ड इज़ ग्राफेन। ग्राफेन मीन्स टू राइट यानी लिखना। कायरो या कीरो मीन्स हैंड। कैली मीन्स ब्यूटीफुल यानी सुंदर। कैको CACO या फिर KAKOS दोनों में से कोई भी आए उसका मतलब होता है बैड, अगली या फिर हार्श। नेक्स्ट इज कार्डियो। कार्डियो मीन्स हर्ट। फोटोज मीन्स लाइट यानी प्रकाश। टेली मीन्स डिस्टेंट यानी दूरी। फोन मीन्स साउंड आवाज़। बायोज मीन्स लाइफ। जेरी या फिर सेन का मीनिंग है ओल्ड या फिर जिरास अगर आ जाए तो उसका मीनिंग भी है ओल्ड। एसेंट ESCENT इसका मतलब है ग्रोइंग और बिकमिंग। ये एक अवस्था होती है जैसे किशोर अवस्था। चलिए वर्ड्स देख लेते हैं। आवर फर्स्ट वर्ड इज ग्राफोलॉजी। ग्राफ मीन्स टू राइट एंड लॉजी इज द स्टडी। सो स्टडी ऑफ हैंड राइटिंग स्पेशली फॉर द पर्पज ऑफ कैरेक्टर एनालिसिस। अब ये हैंड राइटिंग की स्टडी इसमें होती है जिससे हम उस पर्सन का कैरेक्टर पता लगा सके। विशेष रूप से चित्रित विश्लेषण के उद्देश्य से लिखावट का अध्ययन। नेक्स्ट वर्ड इज कायरोग्राफी। कायरो मीन्स हैंड एंड ग्राफ इज टू राइट। सो द प्रोसेस ऑफ राइटिंग विद हैंड्स, हाथों से लिखने की प्रक्रिया को कायरोग्राफी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज कैलीग्राफी। कैली मीन्स ब्यूटीफुल एंड ग्राफ मीन्स टू राइट। सो द आर्ट ऑफ राइटिंग ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग, सुंदर लिखावट लिखने की कला को कैलीग्राफी कहते हैं। आवर नेक्स्ट वर्ड इज कैकोग्राफी। कैको मीन्स अगली, बैड या फिर हार्श। सो अगली एंड बैड हैंड राइटिंग इज कैकोग्राफी। बदसूरत या खराब हस्तलेखन कला को कैकोग्राफी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज कार्डियोग्राफ। कार्डियो मीन्स हार्ट एंड ग्राफ इज टू राइट। सो एन इंस्ट्रूमेंट फॉर रिकॉर्डिंग और राइटिंग द बीटिंग ऑफ हार्ट। दिल की धड़कन को रिकॉर्ड करने के लिए एक उपकरण है कार्डियोग्राफ। फोटोग्राफ। फोटो मीन्स लाइट एंड ग्राफ इज टू राइट। सिंपली फोटोग्राफ क्या होता है? जो एक पिक्चर ली जाती है विद द हेल्प ऑफ कैमरा। कैमरे की मदद से जो हम इमेज लेते हैं वो फोटोग्राफ होता है। एंड अकॉर्डिंग टू रूट वर्ड फोटो मीन्स लाइट होता है एंड ग्राफ इज टू राइट। लाइट की हेल्प से जो चीज़ लिखी जाती है या छपी जाती है। एन इमेज क्रिएटेड बाय लाइट फॉलिंग ऑन अ फोटो सेंसिटिव सरफेस। प्रकाश संवेदनशील सतह पर पड़ने वाले प्रकाश द्वारा बनाई गई छवि। आवर नेक्स्ट वर्ड इज फोनोग्राफ। फोनो मीन्स साउंड एंड ग्राफ इज टू राइट। सो अ साउंड राइटर इज अ फोनोग्राफ। जो साउंड को लिखता है वो फोनोग्राफ होता है। एन अर्ली फॉर्म ऑफ ग्रामोफोन विच इज़ एबल टू रिकॉर्ड एज वेल एज रिप्रोड्यूस साउंड। ग्रामोफोन का एक प्रारंभिक रूप जो ध्वनि को रिकॉर्ड करने के साथ साथ पुनः उत्पन्न करने में भी सक्षम है। देन टेलीग्राफ। टेली मीन्स डिस्टेंट एंड ग्राफ इज टू राइट। सो मैसेज ओवर लॉन्ग डिस्टेंस राइटर। डिस्टेंस 2 बार आ गया, इसको ठीक कर लीजिए। यानी संदेशों को दूर दूर भेजने की प्रणाली को टेलीग्राफ कहते हैं। तार प्रेषण प्रणाली। जब पहले ज़माने में लोग एक दूसरे को टेलीग्राम भेजते थे ना, जो लॉन्ग डिस्टेंस में रहता था उसको टेलीग्राम भेजते थे और इस प्रोसेस को क्या कहते थे? टेलीग्राफ। इट्स अ ओल्ड फैशन सिस्टम ऑफ सेंडिंग मैसेजेस। अब ये ओल्ड फैशन हो चुका है। आवर नेक्स्ट वर्ड इज बायोग्राफी। बायो मीन्स लाइफ एंड ग्राफी इज टू राइट। सो द स्टोरी ऑफ अ पर्सनस लाइफ रिटन बाय समवन एल्स। किसी और के द्वारा लिखी गई व्यक्ति के जीवन की कहानी यानी जीवनी जो कोई और व्यक्ति लिखता है। नेक्स्ट इज जेरेंटोलॉजी। जिरास या जेरिस मीन्स ओल्ड एज। द ब्रांच ऑफ साइंस दैट डील्स विद एजिंग एंड द प्रॉब्लम ऑफ ओल्ड एज पर्सन्स। विज्ञान की वह शाखा जो वृद्धावस्था और वृद्ध व्यक्तियों की समस्याओं से संबंधित है। इसमें क्या होता है? इसमें जो बूढ़े होते हैं उनकी प्रॉब्लम से डील किया जाता है। और नेक्स्ट वर्ड इज सीनियर। हमने SEN सेन का मीन्स पढ़ा था, उसका मतलब भी ओल्ड ही होता है। सो अ पर्सन हु इज़ ओल्डर और इन हायर रैंक देन अदर पर्सन।
एक व्यक्ति जो अन्य व्यक्ति से बड़ा या उच्च पद पर हो, वो होता है सीनियर। नेक्स्ट इज सेनाइल, शोविंग पुअर मेंटल एबिलिटी बिकॉज ऑफ ओल्ड एज। जब व्यक्ति बूढ़ा हो जाता है तो उसकी मेंटल एबिलिटी कमज़ोर हो जाती है, पुअर हो जाती है, वृद्धावस्था के कारण खराब मानसिक क्षमता दिखाना। नेक्स्ट वर्ड इज सेनेट, काउंसिल और ग्रुप ऑफ ओल्डर, परिषद या वृद्ध लोगों का समूह, उसको सेनेट कहते हैं। Our last word is senescent. Sen means old and ascent means aging or growing. So it is the process of aging or growing old. उम्र बढ़ने या बूढ़ा होने की प्रक्रिया को senescent कहते हैं। सेक्शन हमारा फिनिश हुआ गाइस। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।